امپائر شاہد مومن، رمیز رئیس ڈیشنگ اسمارٹ امپائر ہم سے جڑتے ہوئے. رمیز آپ کا استقبال ہے حاجی ٹرافی 2018 میں. نوابی سپورٹس کے کھاتے پیتے 12 کھلاڑی ہمارے بیچ میں. سو بیک ٹو کرکٹ ناؤ، یو آر واچنگ کرکٹ اینڈ لیس. حاجی ٹرافی 2018 from CCG Challenge Cricket Ground. The first match between Nurul and Sheikh Fam team, Nawab Sport and Bharat Patil Fam team, Yutika Sport. Yutika, please, two openers on the ground. The all-rounder, Captain Suraj Kene with Vaibhav Patil. Vaibhav Patil created history in Bali Trophy, in late Rajiv Gandhi Trophy. It's 6 balls, 6 boundary. So our telecast begin. Welcome all of you. Those are watching on SMP, those are watching on DEN, those are watching on SSS, and those are watching on YouTube. So back to cricket now. Two openers on the ground is going to be the Mitchell Stark of open the bowling attack, and facing him key player number one in Bhiwandi, Suraj Kene, the captain of Yutika. Outstanding player he is. So field for Suraj Kene. There is a long leg right on the fence, square leg, wide-ish mid-wicket. Shehzad is there. Long on, long off. Very interesting field. Deep cover, short third man. Captain himself, Nawab. Amar at short fine leg. Bala at Suraj Kene. Beautiful morning, sun shining brightly, and outside of Challenge Cricket Ground is still divine sky. You are watching Haji Trophy 2018 Bhiwandi. Here goes Ahmed, left arm round wicket, first ball, and this is the gentle push, covers his stump copybook style, and guide dash ball
to deep gully, and with the stroke batsman came off the mark, one for no wicket. This is a sensible start because the morning session going on, and Suraj Kene, one of the great all-rounder, he know in this condition not a easy play the huge stroke. And from here I think they are looking 50 plus run first. Ahmed, adjustment in the field. Next match, Balaji Sport and Friend Boys. Both this time lovely looking cover drive. Ahmed pitch up to the batsman, and there is a bad fielding runs. Slightly a lazy collection from here, and good running between the wicket. Vaibhav Patil Kapal score 3. With us now, Kadar join in Haji Trophy. Welcome, Kadar, and our sponsor Shakil Kapatwala. Most welcome, Dilshad, with us. One over, 11 run, 10 run. Nice start from Yutika Sport. Vaibhav Patil facing Salahuddin, and remember, Nawabe, complete bowling side is going to be Salahuddin. First ball, this time Loosener away from the leg stump. He bows in Dusra Mohalla, white signal from umpire. Not a very good start from Salahuddin. So 1-2 is score now, 11 for no wicket. Salahuddin, right arm over the wicket. Facing him batsman, Vaibhav Patil. This time put away, straight to Aymar. They threw for a cheeky single, need a direct hit. Well back up from the fielder in deep. And batsman gets one.
not a very good stroke. He tried to play through the square leg. Ball is towards to the short fine leg. 12 without loss. Salahuddin ball put away in the air, could be caught. Suraj Kene has gone. Wasn't a wicket delivery, but Salahuddin gets wicket. And the priceless wicket claimed by Salahuddin and Nawab Sport. Suraj Kene on his way made 6 runs for his side, help of one boundary. This is the priceless wicket claimed by Salahuddin. So first wicket has gone now. His score is 12 for the loss of one wicket. Next batsman, Darshan. Darshan is also a very informed player. Here he goes, balled him around the legs. What a shaky start from Yuthika Sport, the champion of B Indian Trophy. But they are struggling here. Second over in progress, and now they are 11-12 for the loss of 2 wicket. What a shaky start. Around the legs, Darshan is out for 0. New batsman in diamond of Bhiwandi, Alpesh Chaudhary. Vaibhav is out, Darshan is there. Now Alpesh Chaudhary. And right decision from captain, because 2 wickets has gone now. Salahuddin is on hat-trick in morning session. Is going to be Salahuddin, who is on hat-trick. What an excellent bowling so far from Nawab Sport. Nawab Sport also very killeristic team. The team body language and team commitment is totally huge. And what I start, they won an important morning toss and absolutely decided field first. Right decision, definitely. Here goes Salahuddin. He is on a trick now, facing Alpesh Chaudhary. Here he go. Oh, slow one, but Alpesh equally played, pushed as ball to point 10 with his stroke through for one.
Salahuddin. Slightly a lazy run up. Facing him batsman Darshan. Here he go. Goes through Darshan. Not a very good stroke. Is yes, out. Around the legs. Interesting to see in replay. And what a sensational over from Salahuddin. Strip the bells. Excellent performance in morning session from Nawab Sport. And I think Utica in tremendous under pressure now, because three important wicket has gone now. 13 for the loss of three wickets. New batsman in Pankaj is the informed player. Like Shekhar Dalvi, Pankaj, Mateen of Indian, Baba, Pioneer Zulfikar. Delivery. दो ओवर की समाप्ति और यूतिका काफी कठिनाइयों में 13 रन 3 विकेटों के नुकसान पर. ये क्रिकेट इस साल का जो हो रहा है वो कुछ हटकर हो रहा है. कोई भी टीम आपने देखा बालाजी कप, बालाजी ने जेबी कप जीता उसके बाद तीन टूर्नामेंट में पहला राउंड हार गई. यहां युति का कठिनाइयों में गेंदबाजी में अहमद को कंटिन्यू रखा है. अल्पेश के लिए टर्न करने की कोशिश वाइट, एक रन से स्कोर आगे सरकता हुआ 14 पे पहुंचा है. लेकिन सुबह के सेशन में बहुत खूबसूरत मुकाबला आप देख रहे हैं युति का बनाम नवाब स्पोर्ट. अगली दो टीमों को मैं आवाज देना चाहूंगा, दयानंद चोरगे फैम टीम, बालाजी स्पोर्ट्स के कैप्टन और फ्रेंड बॉयज के कैप्टन. आप दोनों को टॉस के लिए आना है. बबलू टाइगर हमसे जुड़ते हुए आपका इस्तकबाल. और शाहिद खान भी अब जुड़ने जा रहे. इस मरतबा छोटी बैकलिफ पुश किया, कोई रन नहीं. काफी कठिनाइयों में युति का ओवर नंबर 3 का खेल चल रहा है. 14 पे 3 विकेट गिरी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉस को जीता था नवाब स्पोर्ट ने. जो पंकज को रनआउट का मौका छोड़ा है वो बहुत महंगा पड़ सकता है, क्योंकि पंकज इनफॉर्म बैट्समैन है. लेकिन हड़बड़ाहट बल्लेबाजों में नजर आ रही. इस मरतबा गेंद को हवा में खेला. ओ हो, मैग्निफिसेंट. अल्पेश चौधरी आउट. क्या कैच पकड़ा है वहां पर शहजाद ने. वन ऑफ द आउटस्टैंडिंग टेकन रफ ऑफ द आउटफील्ड. अब हम कह सकते हैं कि युतिका की कठिनाइयां और बढ़ती हुई. चौथा विकेट गया है और स्कोर है सिर्फ 14 रन. वो टीम जो इंडियन ट्रॉफी की चैंपियन रही है, वो टीम जो दो मरतबा की रनर्स रही है. क्या कैच पकड़ा है वहां पे शहजाद ने.
स्कोर है 14 रन 4 विकेटों के नुकसान पर। नवाब स्पोर्ट ने बहुत दबाव बढ़ा दिया है, यही कारण है कि बलवंत को बल्लेबाजी को भेजा है। पंकज भी रन आउट होते होते बच गए। अहमद पंकज के लिए बहुत ही खूबसूरती के साथ खेला, फ्लिक किया फ्रंट फुट पे, थोड़ा सा मिसफील्ड, वहां पर दो रन बना लिए बैट्समैन ने। इन दो रनों से स्कोर 16 रन 4 विकेटों के नुकसान पर। युति का स्पोर्ट टॉस हार के पहले बल्लेबाजी करती भी। हमारे बीच जीतू मानेरकर है, आपका हार्दिक स्वागत है। बालाजी कप को आप देखने जा रहे हैं 12 से 16 फरवरी, यहां पर कई फिल्म स्टार रहेंगे। इस मरतबा लॉब कर दिया है 6 रन। मैंने पहले ही कहा था कि पंकज को जो रनआउट का जीवन दान दिया है वो बहुत महंगा पड़ सकता है। टॉप 10 जो बैट्समैन है उसमें पंकज इनफॉर्म में चल रहे। इस सिक्सर से इसको उछलता हुआ पहुंचा है 22 पर, लेकिन युतिका को बहुत ही अंडर प्रेशर रखा है पहली गेंद से। हमारे बीच आरिफ अंसारी साहब मैच को देख रहे हैं, आपका हम इस्तकबाल करते हैं और आपसे इल्तिमास है। फारूक मंडप एंड डेकोरेटर्स के प्रोपराइटर आरिफ अंसारी साहब आपका इस्तकबाल है और आपसे हम इल्तिमास करते हैं कि आप हमारे वीआईपी की जिन्नत को दोबाला करें। ये आप हमारे तमाम स्पॉन्सर को देख सकते हैं। शादाब कुतकर एसके का बल्ला कर रहा है हर जगह हल्ला, लेजेंड ऑफ पीवंडी विलास सर। ये हमारे सबसे बड़े शुभ चिंतक उस्मान मेमन उर्फ मामू, ये सीधरा फैमिली रेस्टोरेंट मिल्लत नगर, नदी का किनारा, सीधरा का खाना, आपकी फैमिली सोने पे सुहागा। अहमद खेल की शुरुआत होती हुई स्कोर है 22 रन 4 विकेटों के नुकसान पर। अहमद पंकज को बहुत ही खूबसूरती के साथ गेंद को निकाल दिया है, वाइट इज फाइनल लेग पे 4 रन। ये पंकज का क्लास है जो इनफॉर्म बैट्समैन है। ये युतिका का अपना क्रिकेट है दबाव से उबरने का। 28 पे पहुंचा स्कोर और 26 पे अटैक भी किस पे किया है जो सबसे अच्छे गेंदबाज है। बिल्कुल एक चीज तो है यहाँ पर बाबा सर, जिस तरीके से पंकज खेल रहे हैं उनके ऊपर कोई प्रेशर नजर नहीं आ रहा है, बहुत ही खुल के बल्लेबाजी कर रहे हैं। और वैसे भी पंकज दबाव की स्थिति में युतिका के लिए हर वक्त अच्छी बल्लेबाजी की है उन्होंने, हमने देखा है। हालांकि पहली गेंद पर रनआउट होते होते बचे थे जब गेंद विकेट कीपर के हाथ में नहीं रही थी, और मैंने कहा था कि बहुत महंगा पड़ सकता है। इस मरतबा अंधाधुंध बल्ला, अपील वहां पे कॉट बिहाइंड की बहुत जोरदार, और अब जाके उंगली उठी हुई, पंकज आउट। कहीं ना कहीं जो बैट्समैन का रिएक्ट रहता है उसको अंपायर पढ़ लेता है। पंकज को देखिए श्योर नहीं थे, आप बार बार अंपायर पे देखेंगे तो अंपायर समझ जाएगा कि आपके किनारे को लेकर गेंद गई है। बिल्कुल, कई ऐसे बैट्समैन है बाबे सर, बड़े बैट्समैन हमने देखा है कि जो एज लगने के साथ ही निकल जाते हैं, कई ऐसे बैट्समैन जो अंपायर का इंतजार करते हैं। एक नहीं, मेरा तो अपना मानना है कि नी केज लगा है तो अंपायर की उंगली से पहले, कल भी हमने देखा पहले ही निकल गए कई बैट्समैन। एक स्पोर्टमैन स्पिरिट जो रहती है अच्छे खिलाड़ी में, हमने कई खिलाड़ियों में ऐसा देखा है, वो तुरंत ही निकल जाते हैं। संतोष मडवी एक ऐसे खिलाड़ी रहे स्टार्ट टू एंड, कभी अंपायर के निर्णय को, उनको LBW अंपायर ने दिया नहीं था, उन्होंने पीछे देखा और निकल गए LBW पे इंडियन के ट्रॉफी में। उनको पता था टो से टकराइए मिडल स्टंप पे, मैं वो अंपायर तो आउट देना ही है। 26 रन, आधी टीम पवेलियन जा चुकी है, 3 ओवर समाप्त हुए हैं
और देखना है कि क्या तीन ओवर में पलट के वार करेंगी। युति का बड़ा नाम है, बड़ा काम करने की जरूरत। अब दो ऐसे खिलाड़ी पिच पे मौजूद है, पवन और बलवंत, जो स्ट्रोक प्लेयर है। लेकिन शायद ये भी तो नहीं भूलना चाहिए कि युतिका की जो गेंदबाजी है वो इस वक्त फायर पे चल रही है। लेकिन इस वक्त फायर कर रहे हैं नवाब स्पोर्ट और माइक्रोफोन पर आप तक आवाज का फायर करने शाहिद का। थैंक यू बाबे सर। तीन ओवर की समाप्ति 26 रन 5 विकेट के नुकसान पर। बहुत बढ़िया इस वक्त गेंदबाजी हम देख रहे हैं नवाब स्पोर्ट्स की। नवाबी क्रिकेट सलाउद्दीन को इस वक्त मोर्चे पे लगाया गया, उनके सामने है बलवंत। सलाउद्दीन राइट हैंड ओवर विकेट से बिटलो ऑफ टॉस गेंदी कारपेट के सहारे बहुत ही तेज स्ट्रोक जमाया, हल्की सी मिसफील, दूसरे का कॉल, खतरा हो सकता है और आउट। छठा विकेट यहां पर युतिका का। पवन का कॉल था, थ्रो बहुत बढ़िया आता हुआ, लेकिन विकेट कीपिंग देखिए बाबे सर, अब कोई गलती नहीं क्योंकि उन्हें पता है कि यहां पर बड़ी टीम के सामने गलती की माफी नहीं। और बलवंत आउट होकर वापस जाते हुए, क्या शाहिद खान आपको लगता है कि दूसरा रन लेना जरूरी था जब आपके 5 विकेट गिरे? दोस्तों बालाजी खेलने जा रही और दयानंद चोरगे भारतीय जनता पार्टी ग्रामीण अध्यक्ष का एक बिग शो आप देखने जा रहे हैं 12 तारीख से। से 17 तारीख जीतू मानेरकर हमारे बीच में, आपका हार्दिक स्वागत। जहां पर कई फिल्म स्टार रहेंगे, कई बड़े नेता रहेंगे और क्रिकेटर्स भी रहेंगे सोनाले क्रिकेट ग्राउंड पे। जिन टीमों को फॉर्म्स हासिल करना है बालाजी कप के, वो हमारे कमेंट्री बॉक्स से हासिल कर सकते हैं। अब नए बैट्समैन इस वक्त आकाश आए। नवाब स्पोर्ट्स की भी एक अगर बात करें हम तो उनके पास 2424 जो दयानंद चोरगे के गाड़ी का नंबर है। फॉर्म फीस है 12,000 रुपए, लाइव टेलीकास्ट रहेगा आकर्षक इनामात के साथ। जितेंद्र, जीतू मानेरकर, सोमनाथ पाटिल, दीपक मडवी और अविनाश पाटिल से भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक मापोली क्रिकेट धमाका जिस दिन खत्म होगा उसके दूसरे दिन शुरू होगा और 17 को शाम में 5 बजे जब ये खत्म होगा तो 7 बजे बाली ट्रॉफी शुरू होगा। बिल्कुल, एक चीज तो है यहाँ पर बाबे सर, नवाब स्पोर्ट्स ने कई बार हमने देखा है कि बड़ी बड़ी टीमों को चुनौतियां दी है और आज चुनौती उन्होंने दी है युतिका स्पोर्ट्स को। यस, मैं ये बता रहा हूँ कि क्या बलवंत को दूसरा रन लेना जरूरी था जब आपके 5 विकेट गिरे, आपके टॉप ऑर्डर चले गए और उसमें आप रन आउट होते हैं, मानो आपका जो गेम प्लान है वो पूरी तरह फ्लॉप है। बिल्कुल, एक चीज तो है बाबे साहब, जिस तरीके से वहां पर रन लिया गया था, एक जोखम लिया था और ऐसे समय में जोखम लिया जहां पर महंगा पड़ सकता है। ओवर पिच गए, लंबा स्ट्रोक, 6 रन और बढ़िया स्ट्रोक। ये पॉजिटिव क्रिकेट है, कहीं भी दबाव महसूस नहीं कर रहे बैट्समैन। आकाश, आकाश ने आकाश में खेला, जूसी ऑफर ली थी दयानंद चोरगे जो कि हमारे स्पॉन्सर हैं इस हाजी ट्रॉफी 2018 के, उनका भी विशेष धन्यवाद जिनकी टीम खेलने जा रही है। सलाउद्दीन इस बीच ये गेंद अपने दिशा से भटके वहां पर लगी, सब कुछ होती है वाइड। अब स्कोर अच्छा नजर आता हुआ, अगर युतिका 50 प्लस रन भी बना लेती है बाबे सर तो मैं कहूंगा कि चुनौती पेश कर सकती है नवाब स्पोर्ट्स के लिए, क्योंकि उनके पास अच्छी गेंदबाजी मौजूद है। स्कोर मौजूद 34, चौथे ओवर का खेल चला, 6 विकेट के नुकसान पर युतिका। शॉर्ट गेंद, हवा में स्ट्रोक, अजहर गेंद के नीचे और इसी के साथ 7वां विकेट गिरता हुआ शहजाद, सॉरी। अब हम कह सकते हैं कि और ज्यादा कठिनाइयां बढ़ती भी सुबह के सेशन में। आपको तो पता है युतिका ने जो हाल जैलिस का किया था इंडियन ट्रॉफी में,
क्योंकि सुबह का टॉस बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। नवाब स्पोर्ट ने जीतते के साथ कहा कि वो फील्डिंग करेंगे, और वैसे भी नवाब स्पोर्ट की जो गेंदबाजी है वो बहुत लाजवाब है। बिल्कुल, मैं कहूंगा यहाँ पर कि जिस तरीके से गेंदबाजी हुई है और फील्डिंग भी देखिए बहुत बढ़िया। बालाजी कप 12 से 17, लेकिन बेस्ट ऑफ क्रिकेट बाली ट्रॉफी, बड़ी टीमें मेरी बात सुन ले, आपको फॉर्म पायनियर से हासिल करके सबमिट करना है। जो टीमें पहले आएंगी बाली ट्रॉफी में वहीं खेलेंगी, माफ फीस के साथ, पूरी फीस के साथ आपको फॉर्म सबमिट करना है। बाली ट्रॉफी 17 तारीख से शुरू होंगी और 17 को ही बालाजी कप शाम में खत्म होगा 5 बजे, और 7 बजे बाली ट्रॉफी की ओपनिंग रहेगी। सिर्फ 4 मिनट आपके रह गए बचे हुए 1.something ओवर के लिए। सलाउद्दीन, परफेक्ट गेंद थी, इस वक्त ब्लॉक हॉल में थी, बल्ले की जड़ से गेंद को खदेड़ा, एक रन बना, फिर से इस वक्त जोखिम लेने की कोशिश संदीप की, लेकिन नहीं, देखना है वहां पर ओवर थ्रो होता हुआ, फिर से मौका लेकिन गवा दिया। एक एक रन यहां पर बाबेश्वर इंपॉर्टेंट है दोनों ही टीमों के लिए। यस, नो डाउट एट ऑल, क्योंकि इतिका के बारे में आपको तो पता है बहुत क्लियर स्टिक टीम है, कोई भी टोटल पे वो भी मैच छोड़ती नहीं। और पूरे बिंडियन ट्रॉफी में देखिए युतिका की जो गेंदबाजी रही थी वो बहुत ही लाजवाब रही थी, लेकिन आज उनको गेंदबाजी से जवाब दिया जा रहा है नवाब स्पोर्ट्स की तरफ से। 36 रन हुए 7 विकेट के नुकसान पर, चौथे ओवर का खेल चल रहा है, नए बैट्समैन आए हैं संदीप, लेकिन स्ट्राइक पर है पवन, बहुत अच्छी गेंद इस वक्त पूरी तरह चकाया। डॉट गेंद होती हुई, एक गेंद अभी भी बाकी है, और मैं कह सकता हूं कि अभी तक जो क्रिकेट खेला है वो बहुत बेहतरीन खेला है नवाब स्पोर्ट्स ने, अभी भी अच्छा टोटल नहीं। अगला मुकाबला दयानंद चोरगे फैम टीम बालाजी स्पोर्ट और फ्रेंड बॉयज। सलाउद्दीन और अहमद, इन्होंने एक बात तो है बाबा सर, विकेट बहुत ली है। बालाजी कप शायद जो होने जा रहा है वहां पे कई फिल्मी हस्ती आने वाली है, क्रिकेटर्स रहेंगे और उनके सभी बड़े नेता रहेंगे। बहुत अच्छी गेंद इस वक्त ब्लॉक हॉल में किया था, एक ही रन, तो इसी के साथ 4 ओवर की समाप्ति, कुल मिलाकर रन बने हैं 37, 37, 7 विकेट के नुकसान पर युतिका स्पोर्ट्स। टॉस हार के पहले बल्लेबाजी करती हुई, यस आई थिंक एंड ऑफ द फोर्थ ओवर, स्कोर इज 37 नवाब स्पोर्ट्स, समय में सहयोग कर रहे हैं अथवा पेनल्टी। सिर्फ 3 मिनट बचे, सिर्फ 3 मिनट बचे आपके आखिरी ओवर के लिए, आखिरी 2 ओवर के लिए आपके पास सिर्फ 3 मिनट बचे। ये आप हमारा प्रेजेंटेशन बॉक्स देख सकते हैं, गो एट, ये वो स्लोगन है जो चैलेंज ने आप तक लाए, चुनौतियां क्रिकेट की हो, चुनौतियां जिंदगी की हो, लड़िए उसका सॉल्यूशन निकालिए और जिंदगी के राहों में गो अहेड आगे बढ़िए। अब
पांचवा ओवर लेकर आ रहे हैं अफाक, ये भी एक बहुत अच्छे गेंदबाज है बाबे सर। अब देखना है यहाँ पर विकेटों को भी बचाना है युतिका को और रन भी बनाना है। गेंदें तो बची है सिर्फ 12। देखना है 12 गेंदों में युतिका के बैट्समैन कितने रन बनाते हैं यहाँ पर। अफाक लेफ्ट आर्म और दो विकेट से इस वक्त गेंदबाजी करेंगे पवन के लिए। फुल टॉस गेंद, उसका फायदा नहीं उठा पाए, खेल दिया। बढ़िया फील्डिंग, हालांकि थोड़ी सी मिसफील्ड हुई थी शहजाद द्वारा, लेकिन उसके बाद अच्छा फील्ड किया। एक ही रन, 38 रन। इस वक्त स्कोर है बाबे सर, पांचवें ओवर की शुरुआत हो चुकी है युतिका के। संदीप ओवर पिच गेम, बहुत ही खूबसूरत स्ट्रोक, 6 रन। ये क्लास है संदीप तरे का। आपको तो पता होगा कि मापोली क्रिकेट धमाका में धनेश कुकसे के सामने 43 रनों की बहुत बढ़िया बारी खेली थी दबाव में, क्योंकि संदीप के पास बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है। धनेश कुकसे के लिए भी वो खेले और सबसे एक्सपीरियंस कंपेनर है। क्या शॉट खेला है, गेंद बल्ले से निकली, छाप थी उस पर 6 रनों की। ये देखिए फ्रंट लेग को अलग किया, स्वंग कर दिया गेंद को डीप मिड विकेट पर, 6 रन। बिल्कुल बहुत बढ़िया स्ट्रोक वहां पर देखिए, हालांकि पहली गेंद को फेस कर रहे थे वो, दबाव भी था और गेंद विकेटों में थी। जैसे ही देखा कि लूज गेंद है, ये अच्छे बैट्समैन की निशानी है कि अगर आपको पहली गेंद भी लूज मिलती है तो आप उसे मैदान के बाहर मारते। शाहिद खान सिर्फ एक बात ये रहेगी, क्या युतिका के बल्लेबाज बच्ची भी 10 गेंदे खेलेंगे या नहीं। 7 विकेटें उनकी गिर चुकी। बिल्कुल एक चीज तो है भावे सर कि जो इंस्ट्रक्शन कैप्टन ने उन्हें दिए हैं कि दबाव कितना भी रहे आपको रन बनाने हैं, यही सोच के साथ उतरी है। इस सिक्सर के मदद से अब स्कोर अगर हम देखते हैं तो 43, 43 रन 7 विकेट के नुकसान पर। सॉरी 44 रन 44। टोटल अगर 50 के ऊपर गया बाबे सर तो युतिका के पास ऐसी गेंदबाजी है जिसे टेस्ट कर सकती है। खासकर आकाश भी बहुत अच्छे गेंदबाज है, सूरज केनी है, स्वयं अल्पेश चौधरी है। और अब तो यही कह सकते हैं हम कि युतिका 60 प्लस की तरफ देख रही है, जिस तरीके से अटैकिंग मोड अटैकिंग क्रिकेट में खेल रही है। संदीप अफाक बहुत बढ़िया गेंद, इस वक्त फुल लेंथ की गेंद थी वहां पर, डॉट गेंद। ब्यूटीफुल बॉल, ब्यूटीफुल बॉल, वेलकम बैक फ्रॉम आवर फाती बॉलर, एक्सलेंट वाइड यॉर्कर एंड बैट्समैन संदीप तरे, बिरसिम आउटसाइड द ऑफ स्टंप। नवाब स्पोर्ट्स के भी गेंदबाजों की तारीफ करने के बाबे सर, एक सिक्सर तो खा रहे हैं लेकिन उसके बाद अच्छा कमबैक कर रहे हैं, विकेट भी ले रहे हैं। इस बीच गेंद कारपेट के सहारे, बहुत ही तेज स्ट्रोक, बहुत बढ़िया फील्डिंग, बढ़िया थ्रो, एक ही रन। बहुत अच्छी गेंद, इस वक्त फुल लेंथ की गेंद थी, डॉट गेंद। अच्छा कमबैक मैं कहूंगा, एक सिक्सर लगने के बाद भी अभी तक सिर्फ 8 रन दिए हैं यहां पर अफाक ने। अब आखिरी गेंद, स्कोर 45 रन अफाक। इसमें धीमा किया था, बढ़िया ओवर मैं कहूंगा, एक सिक्सर लगने के बाद भी सिर्फ 8 रन दिए हैं, 45 रन यहां पर 7 विकेट के नुकसान पर।
युति का स्पोर्ट्स। शाहिद खान आखिरी ओवर में अगर 10 के करीब रन आए तो फिर एक बात कहूंगा कि युतिका की जो गेंदबाजी है उसमें भी इतनी धार है जो नवाब स्पोर्ट्स के बल्लेबाजी को परेशान कर सकती है। नवाब प्लीज तुरंत अपना फील्ड सजाए। नवाब प्लीज कॉपरेट अस। हमारे बीच तीसरे अंपायर फैज रईस साहब पहुंच चुके हैं, आपका इस्तकबाल है, वेलकम। अगले मुकाबले में आप हार्ट ऑफ भिवंडी दीपक मडवी को देखने जा रहे हैं, सन ऑफ भिवंडी क्रिकेट सूरज जोशी। लेकिन सूरज जोशी कहीं ना कहीं पिछड़ते हुए नंबर वन पर ऑलराउंडर में सूरज केने आ चुके हैं, नंबर दो पे भावेश पवार, नंबर तीन पे सूरज जोशी, नंबर चार पर इस वक्त सलमान पोलार्ड। ये हमारे तमाम स्पॉन्सर्स सभी का विशेष आभार। ध्यानंद छोड़गे जी जो के विशेष स्पॉन्सर है इस हाजी ट्रॉफी 2018 के, उनका बिग शो आप देखने जा रहे हैं मापोली के बाद और बाली से पहले। इस बीच ओवर पिच गेंद सीधा स्ट्रोक और बढ़िया कैच छूटा हुआ। वाकई में युतिका के लिए बढ़िया कैच छूटा हुआ है, हालांकि उन्होंने अल्पेश चौधरी का कैच तो कलाबाजी खा के पकड़ा था, दो कैचेस पकड़े थे और ये मानो सुबह सुबह जाम हाथ से छूट गया। बिल्कुल भावेश सर, मैं कहूंगा यहाँ पर के कैच महंगा पड़ सकता है क्योंकि कैच था संदीप तरे का। ये देखिए फिर से हवा में उड़ाया, इस बार फिर से मौका दिया है लेकिन कोई गलती नहीं की, जीवन दान का फायदा नहीं उठा पाए, आउट हो गए संदीप तरे। बच्ची भी चार गेंदों में क्या युति का ऑल आउट होने जा रही, कितने विकेट गिरी है? 8 विकेट गिरी है और ये इस सीजन में पहली मर्तबा होगा। पिछली सीजन में युति का ऑल आउट हुई थी मोहसिन की गेंदबाजी के सामने, शायद आपको तो पता होगा जब 6 विकेट ली थी मोहसिन ने और एफसीसी ने युतिका को शिकस्त दी थी। बालाजी स्पोर्ट्स के कैप्टन आ चुके, फ्रेंड बॉयज के कैप्टन, आपको टॉस के लिए तैयार रहना है। कई बार हमने ऐसा देखा बाबे सर, जो बड़ी टीमें बल्लेबाजी पहले लेती है वो कठिनाई में भी आ चुकी है। आठवां विकेट गिरता हुआ इस वक्त युतिका स्पोर्ट्स का। अब नए बैट्समैन आए हैं सतीश, देखना है उनके पास ज्यादा मौका नहीं है, सिर्फ 4 गेंदें बची है और स्कोर अब अगर हम देखते हैं तो सिर्फ 47। बहुत अच्छी गेंद, तेज तरार गेंद थी इस वक्त, डॉट गेनी। जो नवाब के गेंदबाज है बाबे सर, हमने देखा कि 3 लेफ्ट आर्म गेंदबाज है और 1 राइट आर्म, और यहाँ पे परफेक्ट गेंदबाजी की यूनिट है, जिस तरह आपकी टीम के पास है, जिस तरह युतिका के पास है, परफेक्ट यूनिट है गेंदबाजी की। लेकिन परफेक्ट यूनिट काम कर रहा है, सिर्फ नाम नहीं कर रहा है। बिल्कुल, यही सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपका आपकी लाइन कितनी अच्छी है, आपकी लेंथ कितनी अच्छी है। ये देखिए फिर से ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी वहां पर और खतरा हो सकता था, लेकिन 1 ही रन, स्कोर 48 रन। अब सिर्फ 2 गेंदें बची है, इस बीच गेंद फिर से लॉफ्ट किया हवा में
और एक और आसान सा कैच छूटा, क्या कहेंगे बाबे सर, दो कैच छूटे हैं लेकिन उस पर 3 रन गए, ये बहुत इंपॉर्टेंट। शाहिद खान, एक एक रन कीमती है और जब दबाव में टीम रहती है तो आपको फुल में कन्वर्ट करना होता है। ऐसा लग रहा है कि ये नवाब स्पोर्ट्स के जो खिलाड़ी हैं ये ज्यादा ही कुछ खुश हो गए। बिल्कुल, और अभी तक ये नहीं पता नवाब स्पोर्ट्स को शायद कि आपको तीनों फॉर्मेट में परफेक्ट होना है अगर मैच को जीतना है बड़ी टीम के साथ। आपके भी बल्लेबाजी बाकी है, कप्तान नवाब थोड़े से नाराज है उस कैच पे छूटने पे। अब आखिरी गेंद देखना है, क्या आखिरी गेंद में कोई कमाल। इस बीच गेंद सीधे बल्ले से बहुत ही तेज ड्राइव लगाया गैप में और कमाल हो गया, ये चौका रंग ला सकता है शहजाद। ये देखिए थोड़े से अति उत्साहित हो गए, जहां पर आपने बाबे सर कैच के बाद जो तारीफ की थी उसके बाद तो बिल्कुल उल्टा हो गया, एक कैच भी छूटा और एक चौका भी, और मैं कहूंगा ये चौका उनको 50+ ले जाने में मदद किया। इसको इस वक्त अब है 53 रन 54 रनों की चुनौती यूतिका स्पोर्ट्स। यस, 54 रन की चुनौती अब यूतिका की गेंदबाजी, देखना है नवाब के बल्लेबाजों को कितना परेशान करती है। लेकिन दोस्तों परेशान मत होइएगा, खेलने जो टीम जा रही है वह है जो 2-3 नंबर पर रैंक कर रही है, दयानंद चोरगे फैम टीम, जिनका बिग शो आप देखने जा रहे हैं 12 से 17 तारीख सोनाली के लश ग्रीन आउटफील्ड पे। आइए दोस्तों टॉस होने जा रहा है, फ्रेंड बॉयज और बालाजी स्पोर्ट्स क्लब, फ्रेंड बॉयज के वैभव मेरे साथ हैं और बालाजी स्पोर्ट्स के शॉर्ट पॉकेट ऑफ डायनामाइट गणेश पाटिल। मैं जीतू मानेरकर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आपके हाथों से हम टॉस करने जा रहे हैं। जीतू मानेरकर दयानंद चोरगे के राइट हैंड पकड़े जाते हैं और बालाजी स्पोर्ट्स के कोच है, एक कप दिला भी दिया उन्होंने। वेलकम मानेरकर, बालाजी कप में वो फोकस पे रहेंगे लेकिन इस वक्त हम उनसे टॉस करा रहे हैं। एक तरफ हाजी ट्रॉफी 2018 एंडलेस क्रिकेट, आपका कलर क्रिकेट होना बाकी है, और एफसीसी स्पोर्ट। टॉस को इस वक्त जीता है वो सिक्का जीतू विनिंग टॉस विनिंग कैप्टन को देना है। अनेक अनेक धन्यवाद, अपेक्षा करते हैं कि बालाजी कप बहुत सही रहेगा। वैभव, हाजी ट्रॉफी में आप पहला मैच खेल रहे, सुबह का सत्र है, धीरे धीरे हाजी ट्रॉफी का जो चार्म है वो ज्यादा बढ़ रहा है, आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छी टूर्नामेंट कर रहे हैं हाजी साहब और उन्होंने हमको यहाँ पर खेलने का मौका दिया, इसके वजह हम उसके बहुत शुक्रगुजार हैं। आपने टॉस जीता, क्या करेंगे पहले? हम पहले फील्डिंग करने का फील्डिंग करने के पीछे क्या गेम प्लानिंग है जबकि सामने की टीम बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है? सुबह का सत्र चालू है, थोड़ा ड्यू का फैक्टर हो सकता है, बाद में हम चेसिंग करने के लिए हमारे पास बल्लेबाज भी है, इस वजह से फील्डिंग लिया है। ये बताइए वो कौन से गेंदबाज है जो कंटेन करेंगे? अशफाक। ऑल द बेस्ट गणेश, आपको क्रिकेट एंडलेस ना खत्म होने वाले क्रिकेट के रंग कैसे लग रहे? बहुत अच्छा लग रहा है और चैलेंज ग्राउंड पे इवेंट रहेगा तो खेलने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। आप टॉस जीतते तो क्या? प्लीज गेंदबाजी ना करें, वार्म अप गेम नहीं है, क्योंकि स्पोर्ट्स पहले ही ठान लिया था कि बैटिंग करने का है। और ये बताइए कि आज टीम पूरी ताकत के साथ है? देखते हैं, प्लेयर तो नहीं है लेकिन जो भी प्लेयर रहेंगे उन पे खेल के। क्या सूरज जोशी टीम में है? शायद नहीं है आज वो, तो उम्मीद करें कि गणेश अपनी तरफ से कप्तान इनिंग खेलेंगे। ओके, ऑल द बेस्ट। द न्यूज़ फ्रॉम द ग्राउंड इज फ्रेंड बॉयज वन द टॉस, डिसाइडेड टू बॉल फर्स्ट। Is back to the commentary box.
थैंक यू बाबे सर। दोनों ओपनर्स बीच मैदान पर, चुनौती है 54 रनों की। और जो यहां पर मैं कहूंगा कि 9 का रन रेट है, so back to cricket now to openers on the ground Nayan and Ajinkya strike par hai Nayan on strike par Ajinkya pehli ball lekar Suraj Kene yes is going to be golden arms of Yutika Suraj Kene with the first ball both his hand put away in the air could be caught yes is out once more Suraj Kene showing his class and claim the breakthrough is the great all-rounder in city cricket Shahid what do you think this is the most needing wicket for Yutika Sport and I think Nayan played a worse stroke very first ball he tried to clear the wide long on boundary bilkul pehli gend pe wo sixer lagane gaye Babe sir main kahunga ek bada wicket yahan par Nawab Sports ka girta hua Nayan ek bahut acche batsman hai aur aapne dekha ki thodi si short gend thi back foot pe chale gaye taakat bhi thi लेकिन यहां पर मैं कहूंगा कि सीधा फील्डर के हाथ में यस आई थिंक यूथिका स्पोर्ट वन ऑफ द किलर स्टिक टीम दे टू मच नीड द ब्रेक थ्रू एंड वेरी फर्स्ट बॉल द कैप्टन ऑफ यूथिका क्लेम द वेरी इंपॉर्टेंट विकेट फर्स्ट विकेट हैज गॉन फॉर चीपली Nawab Sports नन फॉर वन बड़ी विकेट यहां पर Nayan की अब आए हैं नए बैट्समैन Aymar इज द न्यू मैन इन बट Ajinkya फेसिंग Yutika's कैप्टन Suraj Kene नो स्लिप नो गली शॉर्ट थर्ड मैन शॉर्ट फाइन लेग डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग मैन एट वाइडिश मिड विकेट लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ कवर एंड बैकवर्ड पॉइंट राइट ऑन द बाउंड्री What a shaky start! They are needing 54 the target. Here goes Suraj Kene. He balls this time soft and push covers the stump and with the stroke batsman through for one. So Ajinkya off the mark and Nawab Sport one for the loss of one wicket. बिल्कुल देखना है कि Nawab Sports ने जो गेंदबाजी बढ़िया की है उन लोगों ने आज फील्डिंग हालांकि थोड़ी सी निराशा रही है अब बल्लेबाजी में क्या कमाल दिखाते हैं आपको बल्लेबाजी में भी कमाल दिखाने हैं अगर मैच को जीतना है तो तीनों फॉर्मेट में आपको परफेक्ट होना होगा अगर एक परफेक्ट टीम को हराना Here you go. Slower one. Nice change of pace, but equally played by batsman Aymar. So Aymar off the mark. Both batsmen open their account and Nawab Sports shaky start here, chasing a target of 52. They are two for the loss of one wicket. Now 52 needing to victory. The target is 54. Two runs so far. Suraj, this time beautiful ball, moment way to the batsman. Lovely delivery indeed for left-handed, outgoing delivery. बहुत तेज गेंद थी वहाँ पर Babe sir आपने देखा कि batsman ने बल्ला भी बहुत ही तेज चलाया था और गेंद विकेट कीपर काफी गति भी है लाइन देखिए उनकी लेंथ देखिए कितनी बेहतरीन है Suraj की. Suraj Kene reaches bowling mark, long run up to the wicket now, turn from. Asha Patil northeastern goes past us slower one nice change of pace Shahid Khan this is the lot of variation in Suraj bowling because last one was a slower one tossed up in the air
बिल्कुल अपने गेंदबाजी में बहुत ही परिवर्तन करते हैं बाबे सर, और हमने देखा कि कई ऐसे जो गेंदबाज हैं, महान गेंदबाज हैं, वो अपने गेंदबाजी में परिवर्तन करते हैं और परिवर्तन करते रहना चाहिए ताकि बैट्समैन थोड़ा सा कंफ्यूज हो। अगर बैट्समैन हिट लगाना चाहता है उसमें चेंज ऑफ पेस गेंद आती है तो मुश्किल हो जाती है, अगर बैट्समैन बैटफुट पर है अगर उस पर तेज शॉट गेंद आती है तो उस पर भी कंफ्यूज हो जाता है। तो यही गेंदबाजी की सही है कि बैट्समैन को देख के गेंदबाजी करना चाहिए, पढ़कर गेंदबाजी करना चाहिए। सूरज के ने हियर ही गो चार्जिंग फ्रॉम हियर, दिस टाइम मिसक्यू पुल स्ट्रोक बट बॉल इज ड्रॉपिंग, नो मैन्स लैंड, not a very good stroke, rising delivery in front of chest, I must try to pull it, miscue, pulls it, so one more to total now, and once more Suraj Kene showing his class Shahid Khan, because end of the first over only 4 runs on the board and he claimed the very important wicket of 9. Bilkul main kahunga ki bahut achhi shuruaat yahan par Yutika Sports ki, samay mein sahyog kare Yutika Sports please, 30 minute ka calculated samay diya gaya hai, so please पहले ही मुकाबले में आज काफी समय, क्योंकि आज काफी बड़े बड़े मुकाबले खेलने हैं तो हमें कॉपरेट करें, कमेटी का कहना है। एक ओवर की समाप्ति 4 रन, क्या मुकाबला हो रहा है, बचे हुए 5 ओवर में 50 रन चाहिए, जो आस्किंग रन रेट है वो 10 का। शाहिद खान मैंने पहले ही कहा था कि 50 के ऊपर अगर रन बना लेती युति का, तो आपने देखा भी इंडियन ट्रॉफी में युति का गेंदबाजी के बलबूते पे अपने तमाम मुकाबले जीत गई, यहाँ तक कि मेगा फिनाले भी इंडियन को भी उन्होंने अंडर प्रेशर रखा था मेगा फिनाले में। ये हमारे शुभचिंतक उस्मान मेमन उर्फ मामू, लेजेंड ऑफ भिवंडी विलासार, और ये देखिए शादाब कुतकर एसके का बल्ला हर जगह कर रहे हल्ला, मयूरेश पाटिल और बबलू अंसारी, सीधरा ढाबा मिल्लत नगर, नदी का किनारा, सीधरा का खाना आपकी फैमिली आपकी सेहत के लिए सोने पे सुहागा। अल्पेश पहली गेंद अंदर आती भी गेंद को विद टाइड मोड़ दिया ऑन साइड में, 1 रन स्कोर आगे बढ़ता हुआ पहुंचा है, 5 रन 1 विकेट गंवाने के बाद। सूरज केने जो कि 2 मर्तबा मैन ऑफ द सीरीज रहे, आज ये ट्रॉफी 2018 का ये बहुत ही खूबसूरत बैनर प्रियांशी स्टूडियो के ऊपर, अल्पेश चौधरी बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए बहुत ही खतरनाक गेंदबाज हैं, ऑफ ब्रेक कैरम बॉल दूसरा ये सभी का इस्तेमाल करते हैं, क्वेकर 1 फ्लाइट किया था पैरों के सामने टर्न कर दिया ऑन साइड में, 1 रन स्कोर 6 रनों पे पहुंचा है। आज के जो मैचेस है इसके बाद बालाजी को दावत दिए बल्लेबाजी की फ्रेंड बॉयज ने, उसके बाद एनआर और एफसीसी बहुत बड़ा मुकाबला, मयूरेश और भिवंडी टाइगर टाइट मुकाबला, भोलेनाथ स्पोर्ट और विक्टोरियन बड़ा मुकाबला, और आखिर में सबसे बड़ा मुकाबला महिंद्रा स्पोर्ट और एसपी दापोडे। राइट आर्म ओवर द विकेट, इस मरतबा लॉब कर दिया ऑफ स्पिन गेंद को 6 रनों के लिए, बहुत खूबसूरत शॉट बॉटम एंड का, बहुत अच्छा इस्तेमाल अहमर के बल्ले से, बिल्कुल जो भरोसा जता है उनके कैप्टन ने अहमर को ऊपर भेजा है बल्लेबाजी के लिए बाबे सर, पर अहमर एक हार्ड हिटिंग बैट्समैन है और आपने देखा है कि कई बार उन्होंने अपने टीम के लिए अच्छी बल्लेबाजी की है, जैसे ही ऑफ ब्रेक भी वहीं से उसको खींच लिया था अपने बल्ले पे, अब कठिनाइयां बढ़ सकती है अगर अहमर इस तरह खेले। नवाब स्पोर्ट को देखिए, वो जब से पिक्चर में आई है दुर्गा भी जैसी बड़ी टीम को 2 मर्तबा शिकस्त, बी इंडियन जैसी बड़ी टीम को उन्होंने हराया था, मित कुमार को कई बड़ी बड़ी टीमों को शिकस्त दी थी, अल्पेश चौधरी राइट आर्म ओवर द विकेट, इस मरतबा ऑफिस टॉस खेला है, बढ़िया फील्डिंग बलवंत की, 1 रन स्कोर में बढ़ता हुआ 13 पे पहुंचा स्कोर,
शाहिद खान लग रहा है कि मैच आखिरी गेंद तक या आखिरी ओवर तक जाएगा जरूर। बिल्कुल बाबे सर, आखिरी गेंद तक भी जाएगा और आखिरी ओवर तक भी जाएगा, लेकिन अब देखना है यहाँ पर कि नवाब स्पोर्ट्स ने जो खेल खेला है वो आखिरी गेंद तक कैसा खेलते हैं। एक बात है कि नवाब स्पोर्ट्स के पास बाएं हाथ के बैट्समैन की भरमार है जो सरदर्द बन सकता है युतिका के लिए। राइट आर्म ओवर द विकेट, ये देखिए उनकी स्पेशल गेंद, लेकिन ज्यादा ब्रेक हुई वाइट। द लाइन्स बिलोंग्स टू अंपायर। क्रिकेट में कहा जाता है कि लाइन अंपायर को बिलोंग करती है, चाहे तो अंपायर वाइड घोषित करे चाहे तो ना करे, अंपायर का जो भी निर्णय है वो अंतिम रहेगा। ज्यादा ब्रेक हुई थी गेंद, टर्न बहुत मिल रहा है उनको, और मैंने अभी भी कहा था कि बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए वो बहुत ही अच्छे गेंदबाज है। बहुत बढ़िया गेंद, खींच लिया था बैट्समैन को आगे, पूरी तरह से खुल गए थे बैट्समैन। अल्पेश प्लीज नो आर्गुमेंट्स विद अंपायर प्लीज, एक अच्छे क्रिकेटर्स हैं आप। क्या बढ़िया गेंद थी, बाहर खींच लिया था बैट्समैन को, काफी टर्न भी मिला था उस गेंद पर और पूरी तरह से खुल गए थे बैट्समैन। एक्सलेंट ऑफ ब्रेक बाएं हाथ के बैट्समैन के लिए। फिर से अच्छी गेंद, ये उनकी खासियत है बाएं हाथ के बैट्समैन के लिए, वो बहुत खतरनाक गेंदबाज हैं। दो ओवर की समाप्ति, स्कोर है 14 रन। ये देखिए क्रीज के कोने से, ओहो क्या टर्न मिल रहा है उनको, टर्न एंड बाउंस एंड प्लेन मिस। बिल्कुल बाबे सर, मैच अभी भी 50-50 है, 4 ओवर में 40 रन चाहिए, 9 विकेट शेष है। और यहाँ पर एक चीज है कि युतिका प्लीज समय में हमें कॉपरेट करें, 2 ओवर के लिए आपके 12 मिनट लगे हैं तो अब सिर्फ 18 मिनट बचे हैं, सो प्लीज कमेटी का कहना है कि 30 मिनट में आपको आपके 6 ओवर पूरे करने हैं। सिर्फ अब 24 गेंदे और 40 अहमर पे बहुत कुछ डिपेंड रहेगा, बहुत अच्छी बल्लेबाजी करे, कॉन्फिडेंट बड़े स्ट्रोक खेले। युतिका स्पोर्ट आपको समय में कॉपरेट करना है प्लीज। 4 ओवर 40 रन, शाहिद खान 1 ओवर अल्पेश कर चुके हैं, 1 ओवर सूरज केने कर चुके हैं। अब देखना है कि युतिका की रणनीति क्या है और नवाब की रणनीति क्या है। नवाब के पास आने वाले बैट्समैन में कई ऐसे बैट्समैन हैं जो किसी भी वक्त शुरू हो सकते हैं। बिल्कुल ऐसे बैट्समैन है नवाब के पास, लेकिन अब देखना है कि 10 का जो रन रेट है बाबे सर, 10 का जब रन रेट रहता है तो एक स्ट्रोक आपको बड़ा लगाना जरूरी रहता है ओवर में। अहमर ये एक बहुत अच्छे बैट्समैन है बाबे सर, ताकतवर स्ट्रोक लगाते हैं, हार्ड हिटिंग बैट्समैन है। दर्शन को गेंदबाजी दी गई है, अब देखना है दर्शन अहमर को पवेलियन के दर्शन कराते हैं या अहमर दर्शन को बाउंड्री के दर्शन कराते हैं। लेकिन दूरदर्शन, यहां से दूर जो आप दर्शन कर रहे हो प्रिंस मूवीज के सौजन्य से कर रहे हैं। दर्शन सामना करेंगे अहमर, एक डिपिश गाली है, पहली गेंद फ्लिक करने की कोशिश, दूसरे मोहल्ले में चले गए वाइट, इन कटर गेंद थी। शाहिद खान अतिरिक्त रन जो रहते हैं वो छोटे टोटल में विलन का रोल अदा करते हैं। बिल्कुल बाबे सर, एक्स्ट्रा रन मतलब बैट्समैन पे से प्रेशर को कम करना, तोहफा देना। दर्शन राइट आर्म ओवर द विकेट एमआर के लिए, फ्लिक करने की कोशिश, एक और वाइट, क्योंकि लेग स्टंप से 1 इंच भी बाहर गेंद रहती है तो लिमिटेड ओवर मैचेस में उसे वाइट घोषित किया जाता है। बिल्कुल बाबे सर, और मैं कहूंगा कि 2 रन तोहफे के दिए यहाँ पर दर्शन ने, अब प्रेशर कम हुआ। और वैसे ही फारूक बर्डी बहुत ही लाजवाब अंपायर है, कोई प्रेशर नहीं लेते अपने ऊपर। राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए दर्शन, बढ़िया गेंद, शॉर्ट आर्म पुल करने की कोशिश, गली पे उठाया, थ्रो बहुत तेज लेकिन बैकअप नहीं कर रहे थे, आकाश थे वहां पर, 1 रन बनता हुआ। थाई पैड से गेंद टकराई थी वहां पर और काफी
हाइट वाले बैट्समैन है फारूक बर्डी, यही सोच और बिल्कुल सही सोच यहाँ पर है। हम कहेंगे 17 पे पहुंचा है स्कोर, अभी भी पिक्चर खुला नहीं दिखाई दे रहा है, ऐसा लग रहा है कि कोई भी टीम जीतेंगी जीतेंगी वो जो प्रेशर को हैंडल करेंगी। दर्शन राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए, बहुत खूबसूरत गेंद टिप्पा खाने के बाद कट के बाहर की जानिब निकली। इन कटर गेंदबाजी जब होती है तो बाएं हाथ के बैट्समैन काफी कठिनाइयों में रहते हैं। बिल्कुल बाबे सर, और ये बैट्समैन तो कुछ ज्यादा ही कठिनाई में, अभी तक 4 डॉट गेंदें खेल चुके हैं। आपका कहना है कि हफ्ते में 4 छुट्टियां जब आप करेंगे तो क्या कमाएंगे, 4 डॉट गेंदें खेल चुके हैं। इस मरतबा ऑफिस इप्स खेलने की कोशिश सनत जयसूर्या के अंदाज में, लेकिन रन पूरा करते हुए चुरा लिया बल्कि जोखम लिया था बाबे सर, वहां पर गेंद डायरेक्ट हिट लगती तो अहमर को वापिस जाना होता। स्कोर इस वक्त 18 पे पहुंचा है। अच्छा ओवर डाल रहे हैं दर्शन, अच्छा पेस निकाल रहे हैं, और मेगा फिनाले में बी इंडियन के बैट्समैनों को भी इन्होंने बहुत परेशान किया था। दर्शन इस मरतबा पुल और पावरफुल 6 रन, छोटी गेंद थी बहुत जल्दी पढ़ लिया, और ऐसा लग रहा है कि अहमर के पास खेलने के लिए समय बहुत है, जिस तरह से उन्होंने इस पुल शॉट को खेला ऊंची बैकलिफ्ट के साथ। बहुत बढ़िया स्ट्रोक में कहूंगा यहाँ पर अहमर का, जो अभी रनआउट का मौका था, जैसे पंकज को जीवन दान मिला उसके बाद पंकज ने एक सिक्सर एक बाउंड्री लगाई, और अब अहमर को जो जीवन दान दिया, मैं कहूंगा कि अहमर अब बहुत बढ़िया बल्लेबाजी करते हुए। अब ऐसा है कि जो आस्किंग रन रेट चाहिए उस पर चलती हुई कुल स्कोर है 24 रन एक विकेट गंवाने के बाद। ये मुकाबला बहुत ही कट टू कट है और बहुत ही क्लोज इनकाउंटर रहेगा। फोटो फिनिश। बिल्कुल बाबे सर, मैं कहूंगा यहाँ पर कि जो खेल हो रहा है वो आखिरी ओवर में आखिरी मोमेंट तक रहेगा, लेकिन ये देखना है यहाँ पर अहमर जो अभी तक सबसे अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, लेकिन उनके सामने जो बैट्समैन है वो उतनी खराब बल्लेबाजी कर रहे हैं। शायद कम देखिए, पहले ओवर में 4 है सूरज केनी ने, फिर अच्छी गेंदबाजी की, 5 ओवर में जब 50 थे तो दूसरे ओवर में 10 आए, और तीसरे ओवर में अभी तक 10 आए, इसका मतलब जो आस्किंग रन रेट चाहिए उसी पे बल्लेबाजी कर रहे हैं अहमर। बिल्कुल, एक चीज तो यहाँ पर है बाबे सर कि हर ओवर में एक बड़ा स्ट्रोक आ रहा है, ये नवाब स्पोर्ट्स के लिए बहुत जरूरी था और वो चीज यहाँ पर हो रही है, और एक्स्ट्रा 1 से 2 रन एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, तो यहाँ पर बेनिफिट एक और मिलता हुआ। दर्शन इस बीच गेंद कवर में खेला है, गैप में गेंद जा रही है, देखना है क्या मौका है फील्डर के पास, नहीं, गेंद बाउंड्री लाइन के बाहर, 4 रन। दिमाग ये रहता है स्ट्रोक, ये रहती है चॉइस, ये रहती है दिशा, ये रहता है प्लेसमेंट। बिल्कुल, नजाकत ज्यादा और ताकत कम, दिमाग की बत्ती जला के बल्लेबाजी कर रहे हैं। ये देखिए जगह दी थी वहां पे, बहुत खूबसूरत स्क्वायर ड्राइव, मोहम्मद अजहरुद्दीन की तरह बल्ला पूरी तरह घूमता हुआ और गेंद गैप में गई 4 रन। अब कठिनाइयां बढ़ती भी, लेकिन फिर भी शाहिद खान कहूंगा कि मैच आकाश वर्सेस नवाब रह जाएगा, क्योंकि जो आकाश लेग ब्रेक गेंदबाज हैं उनके 2 ओवर जो रहेंगे वो बहुत निर्णायक रहेंगे। दबाव में इस वक्त युति का स्पोर्ट, इस मरतबा छोटी बैकलिफ का इस्तेमाल, सेंसिबल क्रिकेट, पुश किया डीप मिड ऑन पर 1 रन। अहमर क्या बल्लेबाजी कर रहे हैं, 3 ओवर की समाप्ति कुल रन बने 29 और 3 ओवर में 25 रन चाहिए। अब कठिनाइयां बढ़ती भी युतिका के लिए, शाहिद खान क्या लग रहा है? मेरा अपना मानना है कि जो आकाश के 2 ओवर हैं, आकाश के जो 2 ओवर हैं शाहिद खान, वो इस मैच में बहुत निर्णायक रहेंगे।
बिल्कुल आकाश एक बहुत अच्छे गेंदबाज है बाबे सर, लेकिन ये अहम मुकाबला है, ये एक ऐसा मुकाबला है, कट टू कट मुकाबला है, जहाँ पे आपको रन भी बचाना है, जहाँ पर आपको विकेट भी लेना है। अब इस अहम मुकाबले में किस तरीके से गेंदबाजी करते हैं, क्योंकि दो ओवर आकाश के आप बोल रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अहमर जो बल्लेबाजी कर रहे हैं उन पर इतना कोई दबाव है, वो अपना नेचुरल क्रिकेट खेल रहे हैं, ऐसा लग रहा है कोई बड़ी टीम का प्रेशर नवाब स्पोर्ट्स ने आज नहीं लिया। जब सुबह से उतरी है नवाब स्पोर्ट्स तो बिल्कुल पॉजिटिव माइंड, और यही क्रिकेट होता है, छोटी टीम अगर बड़ी टीम का प्रेशर ले ले तो हमने देखा एक तरफा मुकाबला था, लेकिन जब छोटी टीम बड़ी टीम को चुनौती दे दे तो बहुत अच्छा मुकाबला होता है। नहीं, आप कोई छोटा बड़ा नहीं रहा है भिवंडी क्रिकेट में, जिसका परफॉर्मेंस ग्राउंड में बड़ा है वही बड़ी टीम। एक बात है कि आकाश इस वक्त गेंदबाजी में नंबर वन पे रैंक कर रहे हैं, ये भी नहीं भूलना चाहिए। बिल्कुल, अब 18 गेंदे और 25 रन युतिका के पसीने चुरा दिए यहाँ पर नवाब ने, मैं कहूंगा जिस तरीके से खेल हो रहा है जबरदस्त, लेकिन अभी भी देखा मैच समाप्त नहीं हुआ है। चोरगे दोनों हमारे स्पॉन्सर हैं, आप दोनों टीमें पानी पी रही है, क्योंकि ये वक्त ही ऐसा है जब आपका हलक सूखता है, ये वक्त ही ऐसा है जब आपका माथा चकरा जाता है। तीन ओवर और 25 रन खेल की शुरुआत होती हुई, अब ये देखिए हमारे अंपायर्स भी पानी पी रहे हैं, हलक का सूखना ऐसे मैचेस में हमेशा रहता है। हसनैन थोड़ा दौड़ के आना आपको, आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष समीर भोईर ने इस वक्त युतिका स्पोर्ट्स को ऑल द बेस्ट कहा है, लेकिन ऑल इज वेल नहीं है। युतिका कठिनाइयों में जो बी इंडियन ट्रॉफी की चैंपियन टीम है, यही देखते हुए मरता क्या ना करता आकाश को गेंदबाजी दी गई है, जो गेंदबाजी में नंबर वन पे रैंक कर रहे हैं। आकाश आशा पाटिल नॉर्थ ईस्टर्न से गेंदबाजी कर रहे हैं, सामना करेंगे अहमर, बहुत अच्छी बल्लेबाजी की है, दो सिक्सर एक चौका लगाया आकाश, फुल टॉस गेंद भेज दिया, 6 रन। आप युतिका की जो कठिनाई है वो और बढ़ चुकी है, क्योंकि आकाश ने आते ही एक लूजनर दी और कितने आसानी से उसे भेज दिया 6 रन। सर मैंने पहले ही कहा था कि अहमर को यह फर्क नहीं पड़ता कि भिवंडी का एक नंबर गेंदबाज है या सामने टीम कौन है, वो अपना नेचुरल क्रिकेट खेले, कोई प्रेशर नहीं है उनके दिमाग पे। ये एक बात है कि क्या हम सबसे बड़ा अपसेट देखने जा रहे हैं, भिवंडी क्रिकेट का रंग देखिए, बालाजी ने जेबी कप जीता, एकता कप में आपके आ गई, पहला ही राउंड में बाहर हो गई, अभी भी मैच समाप्त नहीं हुआ, लेकिन दबाव युतिका पे आता हुआ। आकाश अहमर के लिए लेग ब्रेक गेंद, कट करने की कोशिश, बचने की कोशिश वाइट। क्रिकेट में हमेशा कहा जाता है कि जो लाइन है वो अंपायर को बिलोंग करती है, अंपायर चाहे तो वाइट घोषित करे, ना चाहे तो ना घोषित करे। एक रन से स्कोर 36, जो गाइडलाइंस आईसीसी ने दिए अंपायर्स को। लेग ब्रेक करने की कोशिश की थी वहां पर, अब सिली मिड ऑफ, 17 गेंदों में 18 रन, इक्वेशन बहुत आसान नवाब के सामने। इसमें अब आप फुट पे गए, कट किया, स्पिन होने का इंतजार किया, एक रन, स्कोर आगे बढ़ता हुआ 37 पे पहुंचा है। कहीं ना कहीं यहां पर युति का एक से दो विकेट लेकर ही दबाव बढ़ा सकती है, क्योंकि अहमर जितनी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, तीन सिक्सर एक चौका लगा चुके हैं,
और कुल मिलाकर 26 पे बल्लेबाजी कर रहे। हाइमर को जो ऊपर भेजा था वो एक अलग ही गेम प्लान था नवाब का। 28 पे बल्लेबाजी कर रहे हैं। बिल्कुल बाबू साहब, जिसमें 3 बेहतरीन सिक्सर और 1 चौका उन्होंने लगाया और अजिंक्य 7 गेंदों का सामना करके 3 रन पे खेल रहे। लेकिन इस बार दबाव उन्होंने स्ट्राइक को रोटेट किया अपने पैरों के सामने चिप करते हुए स्कोर आगे बढ़ता हुआ 38 रन हो चुका है। ओवर नंबर 4 का खेल और धूप गर्म हो रही और मैच भी गर्म चलता हुआ हाजी ट्रॉफी एंडलेस क्रिकेट में। आकाश सामना करेंगे अहमर। ये क्रिकेट है, कुछ भी नहीं कह सकते हम कि कौन सी टीम बाजी मारे। इस साल का क्रिकेट भी तो कुछ अलग ही है सिटी में। एक और आसमानी टोला, 6 रन। ये बैट्समैन मानो नींद में सेट होकर आए, रात जब ये सोए थे जब से सेट होकर आ रहे हैं, जिस तरह की वो बल्लेबाजी कर रहे। बाबे सर, ये बैट्समैन को मैं जानता हूं कि ये सोए नहीं है, क्योंकि ये 3 बजे सो के उठने वाले हैं और वही गुस्सा आज ग्राउंड पे निकाल रहे। बहुत शॉट खेला है, गजब का शॉट, अफलातून स्ट्रोक अगेंस्ट द स्पिन, 6 रन। नवाब स्पोर्ट्स का स्कोर इस वक्त पहुंच चुका है 44 रन। अब आप देख सकते हैं कि अल्पेश चौधरी चिंतित, सूरज केने चिंतित, संदीप तरे चिंतित। 10 रन चाहिए, बची भी कितनी गेंदे, 14 गेंदे 10 रन। क्या शॉट खेला है और कितने पे पहुंचे हो, 34 पर। ये देखिए बीमार गेंद, बीमार कर दिया टीम को आकाश ने, 2 रन स्कोर में बढ़ते हुए और फ्रीट। क्या लगता है शाहिद खान, मुझे तो लगता है कि मैच को लगभग युती का जैसी टीम ने छोड़ दिया है। स्कोर 46, फ्रीट खेलने के लिए जा रहे अजिंक्य। अच्छी गेंद बीट किया वहां पर फ्रीट पर। अजिंक्य अब तक 5 डॉट बॉल खेल चुके हैं, स्कोर है 46 रन। आधे पिच पे डाला बोल और पावरफुल 6 रन। आइमर और अजिंक्य का गजब का क्रिकेट। पार्टनरशिप कितने की हुई है, 52 रनों की पार्टनरशिप। 0 पे पहला विकेट गिरा था और कुल स्कोर है 52 रन। 2 रन चाहिए नवाब स्पोर्ट्स को और हाजी ट्रॉफी का। क्या हम अभी मैच खत्म नहीं हुआ है, क्या सबसे बड़ा अपसेट देखने जा रहे हैं? बी इंडियन ट्रॉफी की चैंपियन टीम पहले ही मुकाबले में हाजी ट्रॉफी से बाहर होने जा रही है। दिस इज अ डिफरेंट क्रिकेट ऑफ भिवंडी सिटी। इसीलिए तो मैं पहली गेंद से कहा था कि इस साल का जो अंदाज है भिवंडी क्रिकेट का वो कुछ हटकर है। लेकिन ये 100 मार्क्स देना होंगे अभी तक नवाब स्पोर्ट्स को। पहले उन्होंने गेंदबाजी अच्छी की, उसके बाद फील्डिंग में थोड़ी बहुत गलतियां जरूर रही थी और अब बल्लेबाजी में तो अहमर कुछ अलग ही सोच के उतरे। नूरुल एंड शेख फैम टीम गेंदबाजी के लिए आकाश को बुलाया गया है। पहली गेंद पुल,
गेंद मैदान के बाहर, युति का हाजी ट्रॉफी 2018 के बाहर। मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन नूरुल हसन शेख एंड कैप्टन नवाब एंड नवाब स्पोर्ट, हार्ड लक युति का स्पोर्ट, हार्ड लक भरत पाटिल, कैप्टन सूरज केने, अल्पेश चौधरी। दिस इज अ टर्रिफिक विन। आत्मचिंतन करना है। और युति का स्पोर्ट जो कि भी इंडियन की चैंपियन टीम थी, पहले मुकाबले में बाहर जाती भी, और वाकई में आज का जो उनका परफॉर्मेंस है, रात में उन्हें जरूर एनालाइज करना होगा। मैन ऑफ द मैच खिलाड़ी है जिन्होंने 41 रन बनाए, बहुत खूबसूरत बल्लेबाजी।